हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi A2 एंड A2 प्लस के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू ऑफ कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते, तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको देखिए लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको मैनेज कीबोर्ड पे जाना है। तो यहाँ पे आपको जीबोर्ड का ऑप्शन दिया जाता है, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको प्रेफरेंसेस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको साउंड ऑन की प्रेस वाला ऑप्शन दिया जाता है। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो इस टाइप से आप इसे ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा, तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड बंद हो जाएगा। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।